भाई मैं अभी जस्ट सो के उठा हूँ, मुझे पता है थोड़ी हालत टाइट हो रही है, शक्ल भी अजीब सी हो रही है, पर पहली चीज जो मैंने देखी ना वो ये थी, भाई तेरे तो मजे हैं, ऐसा एक टेक्स्ट मेरे दोस्त ने डाला था। भाई कल रात को 7 बजे, शाम को 7 बजे हम लोग एक वीडियो बनाने बैठे थे, सुबह के 4 बजे तक बनाई, उसके बाद एडिटर के साथ बैठ के क्लिप करी है, तब जाके आज दिन में वो वीडियो आई है भाई। और ये आज सेम दोबारा होना है क्योंकि कल मुझे कहीं जाना है, ठीक है। Разбитая душа, свет твоих